हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सिंगयंग रेक्सटन RX6 की बात करते हैं। इसमें प्रॉब्लम आ रही है, मैं आपको प्रॉब्लम भी चेक करवा देता हूँ क्या प्रॉब्लम आ रही है। दिखाता हूँ मैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। इसको मैं ऑफ कर देता हूँ सिस्टम को। ये मैंने ऑफ कर दिया है सिस्टम। अब चाबी को ऑन करता हूँ। ये वो आवाज़ नहीं है, आपको मैं इसी आवाज़ के बारे में बात करूँगा। ये देखो सिस्टम बंद है, मैंने जैसे स्विच ऑफ कट किया ये आवाज़ आ रही है। ये इस साइड से आवाज़ है, अंदर की साइड से। ये ड्राइवर साइड विंडो में से आवाज़ आ रही है, अंदर से सेंट्रल लॉकिंग की साइड से आवाज़ आ रही है कुछ। इसी बारे में बात करेंगे। जैसे कि मैंने अब स्विच कट किया, चाबी ऑन की, ये फिर आने लगी आवाज़। ये आपको सुनवाता हूँ। जैसे ही अनलॉक करूँगा आवाज़ आएगी इसमें। जैसे कि आप देखना, ये मैंने ये अनलॉक किया, आवाज़ आएगी। ये दोबारा अनलॉक करूँगा, आवाज़ आएगी। जैसे FM चालू है, उनके चैनल चालू है, ये सही काम कर रही है। पर इस दरवाजे की ना ही ये लॉक, अब अनलॉक करने पर आवाज़ आएगी, ये अनलॉक नहीं होगी। इसी विंडो के बारे में बात करेंगे, खोलेंगे इसको, चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है स्टूडियो से। इसके लिए हम पूरा गत्ता खोलेंगे। इसके अंदर से आवाज़ आ रही है, इसको खोल के ही पता चलेगा किस चीज़ की आवाज़ है। लग लिया इसकी सेंट्रल लॉकिंग के अंदर से आवाज़ आ रही है कुछ। हमारी सेंट्रल लॉकिंग भी काम नहीं कर रही है। खोल दिए हमने सारे लॉक वगैरह, पेंच वगैरह सारे निकाल दिए। अब करते हैं इसको, गत्ते को। ये तार लगी हुई थी, आपको दिख रही होगी, ये ऐसे निकालना है लोग। ये निकल गया। विंडो स्विच के कपलर निकालने हैं, कपलर। अब आपको दिखाता हूँ अंदर से कहाँ से आवाज़ आ रही है। जैसे किस चीज़ की आवाज़ है, ये अंदर से आ रही है। सेंट्रल लॉकिंग जहाँ गन लगी हुई होती है, जैसे कि मैं स्विच दबाता हूँ, काफ़ी तेज आवाज़ है, काफ़ी साउंड है इसकी। आपको फिर दोबारा दिखाता हूँ ये स्विच। हमारा सिस्टम भी सारा बंद पड़ा हुआ है। इसी आवाज़ पे बात करेंगे, इसको निकालते हैं हम लोग। सेंट्रल लॉकिंग वाली सिस्टम में इसकी आवाज़ है, गंजी लगी हुई होती। अभी चेक करेंगे, प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, करते हैं। चलो खोलते हैं। इसके लिए लॉक के लिए ये बोल्ट खोलने पड़ेंगे हमें, स्टार वाली एलेंकी लगा के। इसको लॉक को बाहर निकलवाते हैं, आपको देखते हैं, फिर चेक करेंगे। प्लास्टिक कवर लगा हुआ है, इसको बाहर निकालेंगे। लॉक लगे हुए हैं, 2 लॉक लगे हुए होते हैं इसके अंदर। ये 2 लॉक निकालने पड़ेंगे। ये लॉक आपको दिख रहा होगा, ये लॉक ऐसे करके ये यहाँ निकाल देने हैं। ये भी इसी तरीके से निकालना है लॉक। ये निकाल, और लॉक को करेंगे हम बाहर। ये आपको दिख रहा होगा, इसको लॉक। साउंड की बात करते हैं, साउंड कहाँ से आ रही थी। ये रही इसकी चाबी, इसको हम करेंगे अनलॉक। तेज साउंड है ये इसके अंदर से आ रही है। लॉक सेंट्रल लॉकिंग के लिए मोटर लगी हुई होती है, सेंट्रल लॉकिंग के लिए, अनलॉक करने के लिए, लॉक करने के लिए ये मोटर लगी हुई होती है। इस मोटर के अंदर आवाज़ है। इस लॉक को हम चेंज करेंगे, दिखाएंगे आपको आगे। जैसे कि आपको दिखाया था, सेंट्रल लॉक हमने चेंज कर दिया है। अब प्रॉब्लम चेक करते हैं। जो आवाज़ आ रही थी, जैसे स्टीरियो सिस्टम की प्रॉब्लम हो, ऐसी आवाज़ आ रही थी, वो आपको मैंने चेक करवाया था, लॉक में थी। वो लॉक हमने नया डाल दिया है। अब प्रॉब्लम को देखते हैं, हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं।
चाबी ऑन करते हैं, जैसे कि चाबी भी ऑन कर दी है और वो आवाज़ नहीं आई सारा कुछ। फिर दोबारा ऑन करके देखते हैं, जैसे कि दोबारा भी ऑन कर दी है, कोई आवाज़ नहीं है। आवाज़ हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है, कोई आवाज़ नहीं आ रही है। लॉक अनलॉक करके भी चेक कर लेते हैं एक बारी। ये रही चाबी, जैसे कि मैंने आपको अभी दिखाया था। ये रही चाबी, चेक करते हैं। ये जैसे कि आप देख रहे हो कोई आवाज़ नहीं है। सेंटर लॉकिंग भी हमारी सही काम कर रही है। ये कोई आवाज़ नहीं है, हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। किस वजह से आवाज़ आ रही थी? लॉक की वजह से इतनी तेज़ आवाज़ आ रही थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिएगा हमारे MH कार केयर टेक्निकल ऑटो पे। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।